नमस्कार दोस्तों, सीकेपी 24 न्यूज़ में आपका स्वागत है। कई सारे क्षेत्रों से लेकर आए हूँ आपके लिए लेटेस्ट न्यूज़। दोस्त वीडियो में बने रहेंगे, अंत तक देखेंगे वीडियो को। चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही साथ ऑल नोटिफिकेशन बटन को इसलिए दबा लेंगे ताकि ऐसे ही मौसम की खबर से अपडेट आप होते रहें। दोस्त देर न करते हुए आज मैं देश दुनिया की खबरों की से आपको रूबरू कराने वाला हूँ। आप कौन से जिले और कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं आप कॉमेंट सेक्शन में जरूर कॉमेंट करेंगे ताकि आपकी भी क्षेत्र की खबर लाने की प्रयास करूँगा। आज मैं पश्चिमी विक्षोभ के कारण कई राज्यों में झमाझम बारिश हुई। मुंबई में आज सीजन का सबसे बड़ा गर्म का दिन आज 12 मार्च 2023 को शाम 5:49 पर ये चीज़ की रिपोर्ट आई है। स्काईमेट वेदर के अनुसार एक तरफ पूर्वोत्तर उत्तर प्रदेश के मध्य प्रदेश विदर्भ और मराठवाड़ा हेतु हुई दक्षिणी महाराष्ट्र तक जा रही है। एक ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ 13 मार्च का पश्चिमी हिमालय तक पहुंचा। अगले 24 घंटे के दौरान झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, दक्षिण तमिलनाडु में, केरल में हल्की बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। आइए जानते हैं देश भर की मौसम की जानकारियाँ, कई सारे राज्यों अन्य राज्यों के बारे में भी। आइए लाइव की ओर से मैं मुंबई का आज सीज़न बताता हूँ। देश के कई हिस्सों में बारिश और तेज़ हवा का चल सकती है, तो मुंबई में भी भीषण गर्मी पड़ सकती है। आज यानी 12 मार्च 2023 को सांताक्रूज वेधशाला ने सीजन का सबसे ज़्यादा अधिकतम तापमान रिकॉर्ड किया है। क्षेत्रीय मौसम विज्ञान केंद्र मुंबई ने कहा है कि सांताक्रूज में 34.4 डिग्री सेल्सियस और कोलाबा में 35.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। कई राज्यों में होगी बारिश। देश की कई सारे राज्यों में आज बारिश की संभावना जताई जा रही है। आईएमडी द्वारा अलर्ट। देश में मौसम का मिजाज अगले 15 दिनों तक गर्मी के लिहाज से बेहतर रहेगा। दिल्ली समेत कई राज्यों में इलाकों में बारिश के साथ साथ तेज हवा चलेगी। दरअसल आज या रविवार से हिमालय पर पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो रहा है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण जम्मू कश्मीर, लद्दाख, लेह, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में बारिश के साथ भारी बर्फबारी हो सकती है। इस कारण उत्तर भारत के कई राज्यों में तेज हवा के साथ साथ बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी किया है। आइए झारखंड की मौसम के बारे में जानकारी ले लेता हूँ एक झलक। झारखंड की राजधानी रांची सहित स्थित मौसम कार्यालय ने प्रदेश के मौसम के बारे में जानकारी दी है। देखें अगले कुछ दिनों तक कैसा रहेगा मौसम का मिजाज। आइए दोस्त देर न करते हुए अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस। मौसम कार्यक्रम ने दिल्ली के में आंशिक रूप से 33 डिग्री सेल्सियस जताई जा रही है। दिल्ली में न्यूनतम तापमान 15.2 डिग्री सेल्सियस रही। उत्तर प्रदेश में मौसम लेगा करवट। उत्तर प्रदेश में सोमवार से फिर मौसम करवट ले सकता है। यूपी की राजधानी लखनऊ और आसपास के जिलों में अगले 2 दिनों तक बादल की आवाजाही के साथ साथ हल्की बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग के पूर्वोत्तर के अनुसार बिहार और दक्षिणी कर्नाटक में पश्चिम विक्षोभ के कारण सोमवार से लखनऊ समेत पूरी यूपी में मौसम करवट ले सकता है। यूपी का मौसम, यूपी की राजधानी लखनऊ में आसपास के जिलों में सोमवार से मौसम बदलने वाला है और अधिकतम तापमान धीरे धीरे वृद्धि की ओर जाती जा रही है। झारखंड की भी मौसम की 12 मार्च झारखंड दक्षिणी हिस्से में यानी पूर्वोत्तर सिंहभूमि, पश्चिमी सिंहभूमि, सिमडेगा और सरायकेला सरसवा जिले में आंशिक रूप से बादल छाए रहने वाले हैं। मौसम की जानकारी मैं बिहार के बारे में बता दूं कि बिहार के मौसम में रविवार को बदलाव देखने को मिल सकता है। ठंडी हवाओं के प्रभाव बढ़ने से लोगों को उमस और गर्मी से कुछ तक थोड़ी राहत मिलेगी। इसके प्रभाव से पटना समेत 74 जिलों में अधिकतम तापमान में कमी आएगी। मौसम विज्ञान केंद्र पटना की माने तो कम दबाव का क्षेत्र विकसित होने से ट्रफ लाइन का प्रभाव बिहार में बना हुआ रहेगा। दोस्त ऐसे ही खबरों से अपडेट होने के लिए हमारे चैनल में अगर अभी तक आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बटन को इसलिए दबा लें ताकि ऐसे ही खबर से आप अपडेट होते रहें। थैंक यू फॉर वॉच माई वीडियो।